CTX 100 वर्मीर। दोस्तों ये जो छोटी सी मशीन आप देख रहे हैं ये बड़ी बड़ी मशीनों से भी ज़्यादा काम की है। इस मशीन को मिनी ट्रक लोडर भी कहा जाता है। इस मशीन का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये वहाँ घुस जाती है जहाँ नॉर्मल लोडर मशीन नहीं जा सकती। अगर इसकी कैपेसिटी की बात करें तो ये 470 kg वज़न लिफ्ट कर सकती है। इस मशीन की मदद से छोटे मोटे मल्टीटास्क को आसानी से पूरा किया जा सकता है। इस मशीन की अगर प्राइस की बात करें तो वो $32,000 है, जो कि तकरीबन 90 लाख रुपए बनते हैं।